घर के अंदर जो है बोतल लीक होने की वजह से बोतल बाहर निकल चुकी है और बर्फ़ बनी हुई है और लटक रही है। अगर थोड़ी सी भी लापरवाही की जाए तो ये बोतल इतनी ज़ोरदार पटाखा देती है कि बहुत ज़्यादा फ्रीज़र का नुकसान भी हो सकता है। लिहाजा इससे थोड़ा सा परहेज़ किया करें और फ्रीज़र को थोड़ा अगर बोतल ऊपर रखें तो उसको कम इस्तेमाल करें। ज़्यादा इस्तेमाल करने से बोतल फट जाती है।